दोस्तों, गुड मॉर्निंग दोस्तों। मैं आपके सामने एक प्रोडक्ट के बारे में मैं आपको कुछ बताना चाहूँगा और आपके सामने मैं ये प्रोडक्ट लेकर के आया हूँ, जिनका नाम है फ्लेकॉफ सिरप। और ये सिर्फ काम क्या करती है मैं उसके बारे में बताना चाहूँगा। आप पहले इसे देख सकते हैं। पहली बात, ये आयुर्वेदिक मेडिसिन है फॉर ऑल एज ग्रुप्स। आप किसी को भी पिला सकते हैं। और देख सकते हैं कि ये फ्लेविया फ्रेश कंपनी कोलकाता, इनका मैन्युफैक्चर कोलकाता में होता है सर। और इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप इसे देख सकते हैं कि उसके ऊपर लिखा हुआ भी है और ये क्या क्या चीज़ों से बना हुआ है सर, क्या क्या चीज़ इसमें इस्तेमाल किया गया है, क्या बनाया गया, कैसे बनाया गया, आप इसे देख भी सकते। मैं और करीब से मैं दिखा दूं, आप देख सकते हैं कि क्या क्या चीज़ से बना है और क्या चीज़ के लिए काम करते हैं ये चीज़। मैं आपको बता दूं, ये सिरप जो है, आपको कैसी भी खांसी हो, कैसे भी बलगम हो, कैसा भी आपके सीने में बलगम जमा हो गया और कैसा भी आपको तकलीफ़ होता है, और आपने तो मेडिसिन, आयुर्वेदिक मेडिसिन छोड़ करके इंग्लिश मेडिसिन से तो आपने इलाज किए हुए होंगे। इलाज करने के बावजूद भी आपकी बलगम, आपकी खांसी, आपके ज़ुकाम, आपकी सर्दी ख़त्म नहीं होता सर। लेकिन मैं गारंटी के साथ कहता हूँ सर, इस सिरप को जो इस्तेमाल करेगा, कैसे भी खांसी हो, कैसे भी बलगम हो, कैसे भी सर्दी हो, कैसे भी ज़ुकाम हो, और इसके साथ साथ सर गाइस दोस्तों, इसके साथ साथ जो आपको जो बुखार, अंदरूनी जो बुखार है, उसको भी ख़त्म करता है। मैं बता दूं, इस सिरप को मैं आपको ओपन करके दिखा दूं, ये सिरप कैसा है। मैं ये बता दूं आपको कि कैसा है। देखिए सर, ये हमारे पास जितने भी जो चीज़ें हैं ना, ये ब्रांडेड है सर। हमारे पास लोकल सामान नहीं मिलेगा आपको, और गारंटी के साथ हमारे पास सामान है दोस्तों। और देख सकते हैं क्या क्या चीज़ों से बना है, कैसा है, समझिए दोस्तों। देखिए, ये ब्रांडेड का लोगो भी है। देखिए, आप इसे देख सकते हैं कैसा बना हुआ है, और इस्तेमाल इसे किया जाएगा, कैसे इस्तेमाल किया जाता है मैं उसको भी आपको यूज़ करने का तरीक़ा, इस्तेमाल करने का तरीक़ा बता दूं। ये आपको निहार पेट, यानी कुछ खाना नहीं है, कुछ खाने से पहले सुबह निहार पेट, खाली पेट आपको 2 ढक्कन लेना है, पी लेना है। उसके आधे घंटे के बाद जो है आप इसे पानी पीना है सर। गरम भी पी सकते हैं और नॉर्मल पानी भी पी सकते हैं। और इसे 2 टाइम इस्तेमाल करना है। उसके बाद आपकी जो खांसी है, आपकी जो सर्दी है, आपके जो ज़ुकाम है, वो सारा ख़त्म कर देगा सर। ये गारंटेड है। मैंने कई लोगों को दे कर के आजमाया है और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से बहुत लोग लेके जाते हैं। ये चीज़ कोलकाता में तैयार होता है, ठीक है सर। आप देखते रहिए। और मैं आपको ये बता दूं कि आप, हमारे पास सारा चीज़ें अवेलेबल है, आप इसे देख सकते हैं। देखिए सर, इसे, ये हमारे पास है, ये चीज़ें हैं, ब्यूटी केयर भी है, पर्सनल केयर भी है, सारी चीज़ें हैं हमारे पास। और देख लीजिए, जिसका बाल निकल जाता है, जिनके सर में डैंड्रफ होता है, जिसका और भी प्रॉब्लम रहता है, उसे भी देख सकते हैं। देखिए, ये सारी चीज़ें देखिए हमारे पास, ये सर्टिफाई है, ये इसी कंपनी का है। ये देख सकते हैं आप, ये सब चीज़ों क्या क्या हमारे पास है, क्या क्या। हाँ, आप देख सकते हैं इसे। आप देखिए क्या क्या चीज़ों का इलाज होता है, ये सारी चीज़ों का पास, सारी चीज़ों का हमारे पास इलाज, ठीक है सर। आप इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए, बेल आइकन दबाइए सर,
आप इसे मुझे मेरा वीडियो कैसा लगा आपको, आप इसे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं सर। कमेंट करके मुझे बताइए कि मेरा वीडियो कैसा लगा। देख सकते हैं, मैं करीब से आपको दिखा दूँ, ये सब सारी चीज़ों का हमारे पास इलाज है। ठीक है सर, थैंक यू वेरी मच।